पंजाब से आज हमारे ट्रैक्टर मॉडिफिकेशन का पार्सल आया है। तो बिना देरी करते हुए भैया पार्सल को बाहर निकालते हैं और उसके कपड़े निकालना चालू कर देते हैं, क्योंकि सुंदरता तो बिना कपड़ों के ही दिखती है ना। तो ये सारी प्रक्रिया होने के बाद हमको हमारा फाइनल प्रोडक्ट मिल जाता है, जो कि हमने पंजाब से मंगाया है ट्रैक्टर में लगाने के लिए साउंड। तो पलक झपकते ही हमारा युवराज हमारे सामने आ जाता है, जिसमें लगाने के लिए हमने पंजाब से ये साउंड मंगाए हैं। तो चलिए आगे की प्रक्रिया शुरू करते हैं। तो अभी बैटरी में वायर लगाने की प्रक्रिया शुरू हो गई, क्योंकि भैया ने साउंड तो पहले ही लगा दिए। साउंड लगाने के बाद हमारे युवराज में 4 चांद लग गए। तो साउंड लगने के बाद हमारा युवराज घर के लिए रवाना हो जाता है। जहां से युवराज निकलता था लोग मुड़ के जरूर देखते थे। तो चलिए दोस्तों, कल मिलते हैं।